बस ये देखें जी, कल भी इसी जगह पर मैं आया था आज, बट आज बहुत तेज़ बारिश भी है। ये देखें बारिश भी आ रही है, ये देख सकते हैं व्यूवर्स, बारिश भी आ रही है। मौसम बड़ा खूबसूरत है, प्यारा मौसम है। प्यारे फ्रेंड व्यूवर्स, क्या हाल है आप सबके? उम्मीद करता हूँ कि तमाम प्यारे फ्रेंड व्यूवर्स ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो प्यारे फ्रेंड आज फिर मौसम बड़ा खूबसूरत हो गया। आज का व्लॉग फिर मौसम के रिलेटेड है। इतना खूबसूरत मौसम और हल्की हल्की बारिश भी आ रही है जी, बहुत ही खूबसूरत मौसम है। वीडियो के साथ साथ रहना है, आपको बाहर का इलाका भी दिखाऊंगा व्यू। अगर बारिश तेज़ ना हुई वीडियो के दौरान, नहीं तो ऊपर मैं छत पर हूँ तो छत का व्यू चेक कर लें। बहुत ही यानी ना बादल तूफ़ान सा टाइप से आया हुआ है, बादल सा। मैं आपको व्यू चेक करा तो मेरे साथ साथ रहें। और बड़ा ही दिलकश मौसम है, मैं आपको दिखा रहा हूँ जिस तरह से देख सकते हैं कैमरे के अंदर। ये देखें जी, इस साइड पर भी देख सकते हैं, चारों तरफ बादल ही बादल छाए हुए हैं जी। बड़ा खूबसूरत मौसम है यहाँ का। ये देखें छत के ऊपर बारिश, छत के ऊपर हल्की हल्की बारिश भी आ रही है जी, हल्की हल्की भी है, तेज़ तेज़। ये देखें जी, मैं आपको यहाँ का दिखा देता हूँ। ये देखें जी हमारी सीढ़ियाँ, ये देखें जी कितना तेज़ यहाँ पर बादल है, कितना यहाँ पर अमेजिंग वेदर है। इससे अमेजिंग वेदर कहते हैं वो है यहाँ पर हमारी छत के ऊपर। देख सकते हैं यहाँ पर भी, इस साइड पर भी देख सकते हैं हम व्यूअर्स। इस साइड पर घर हैं, ये हम अपने घर के ऊपर, मैं तो छत के ऊपर खड़ा हूँ, दूसरे की छत तो मैं आपको दिखा रहा हूँ इलाका अपने यहाँ का। ये देखें जी, और आपको थोड़ा ऊंचा करके दिखाता हूँ। देखिए कितना खूबसूरत और अमेजिंग वेदर है यहाँ का, कितना खूबसूरत मौसम है माशाल्लाह से। बारिश भी आ रही है बट वेदर बहुत खूबसूरत है। ये देखें जी, ये देख सकते हैं व्यूअर्स कितना खूबसूरत वेदर है। बहुत ही दिनों बाद आज इतना खूबसूरत वेदर हमारे पास, हल्की हल्की बारिश और अमेजिंग वेदर देखने को मिला आपको। ये देखें जी बारिश, ये देख सकते हैं व्यूअर्स बारिश। आप इंजॉय करें, चिल करें, वीडियो के साथ साथ रहें। अगर अच्छी लगे तो चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल राना वली लाइव को सब्सक्राइब भी कर दें, लाइक करें, कमेंट्स करें, वेदर को एंजॉय करें, चिल करें। नीचे भी मैं जा हूँ तो मैं कहता हूँ बारिश बहुत तेज़ है, मैं खुद गीला हो गया हूँ। मैं आपको पर दिखा रहा हूँ, यहाँ का व्यू चेक करा रहा हूँ। देख सकते हैं व्यूवर्स कितनी तेज़ हवा चल रही है। या इस साइड पर भी देख सकते हैं व्यूवर्स कितनी तेज़ हवा चल रही है। देखें व्यूवर्स, चेक करें मौसम को, खूबसूरत वेदर को चेक करें आप। देखें जी, देखें बारिश को चेक करें, इस साइड पर ही बारिश देख लें। यहाँ का व्यू चेक करें, इतना खूबसूरत नज़ारा आपको कहाँ देखने को मिलेगा। देखें जी, इतना अमेजिंग वेदर आप कब देख पाएंगे, हमारे चैनल पर ही आपको देखने को मिलेगा। इतना खूबसूरत और अमेजिंग वेदर। कैमरे के ऊपर भी पानी घुसता जा रहा है, मेरे कैमरा के ऊपर भी पानी आता जा रहा है जी, बट मैं फिर भी आपको दिखा रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ नहीं, कुछ नहीं होता, आपके लिए सब कुछ हाजिर है। प्यारे फ्रेंड व्यूअर्स देख सकते हैं जी। अभी चलते हैं नीचे। नीचे आ गया हूँ क्योंकि ऊपर बहुत तेज़ बारिश थी तो इसलिए मैं नीचे आ गया। ये देख सकते हैं यहाँ का नज़ारा भी आप चेक कर लें। ये देखें जी, ये देखें व्यू चेक कर रहे हैं आप, कितना खूबसूरत और कितनी तेज़ यानी हवा चल रही है और कितना खूबसूरत मौसम है, कितना खूबसूरत वेदर है। तो एंजॉय करें, चिल करें। आपको बाहर से भी दिखाता हूँ, ऊपर से आसमान की तरफ देखें जी, ये देख सकते हैं जी, ये देख सकते हैं व्यूवर्स, इधर भी देखें जी, कितना खूबसूरत वेदर है यहाँ का हमारे पास का। तो एंजॉय करें, चिल करें। बाहर भी लेकर जाऊँगा आपको, बट थोड़ी सी हवा रुकने दें, बाहर भी चलते हैं, फिर वीडियो के साथ साथ रहें। A few moments later. थी तेज़ बारिश हुई है हमारे पास। अभी मैं आया हूँ तकरीबन 3 घंटे बाद, तकरीबन 2-3 घंटे के बाद यहाँ पर बाहर आया तो आपको दिखा रहा हूँ कैसा मौसम। अभी माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत मौसम था, बड़ा एंजॉय किया मौसम को। उस वक्त मैं बाहर इसलिए नहीं आ सका क्योंकि आपको मैंने बताया था कि बारिश बहुत तेज़ थी, आपको दिखाया भी था बारिश बहुत तेज़ आ गई थी, जिसलिए मैं बाहर नहीं आ सका, तो बाहर कभी नहीं चेक करा सका। तो अभी भी मौसम इस तरह नहीं है कि मौसम यानी कि धूप वगैरह निकली, मौसम अभी बड़ा प्यारा हुआ है। देख सकते हैं व्यूअर्स, आप इंजॉय करें, चिल करें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल राना वली लाइव को सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूले, ताकि हर आने वाली न्यू वीडियो आप तक जल्दी से जल्दी पहुँच सके। तो व्यूअर्स इंजॉय करें, चिल करें। ये देखें जी, चेक करें,
माशाल्लाह से जुम्मे का टाइम है, जुम्मा का टाइम हो गया, जुम्मा पढ़कर मैं आ गया तो मैं आपको दिखा रहा हूँ व्यूअर्स, मेरे प्यारे व्यूअर्स। देख लें जी माहौल विलेज का, चेक करें आप, देखिए कितना खूबसूरत बाहर मौसम हुआ पड़ा है इस वक्त भी। आपको थोड़ा आगे लेके जाता हूँ, यहाँ पर जगह भी गीली होगी, ये जगह ठीक है। बारिश यहाँ पर बहुत तेज़ हुई जिस वजह से ये देख लें मौसम यहाँ का बड़ा खूबसूरत और हसीन और जमील मौसम हुआ पड़ा है अभी इस वक्त। तो मेरे प्यारे फ्रेंड, प्यारे व्यूअर्स, ये देख सकते हैं कितना खूबसूरत मौसम है यहाँ का, खेतों का खूबसूरत नज़ारा, खूबसूरत मौसम। इंजॉय करें, चिल करें। देखें जी व्यूअर्स, यहाँ के हमारे खेत, खुला इलाके, खेतों का व्यू चेक कर लें आप। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब लाजमन कीजिएगा। अगर अच्छी लगे तो, मैं आपको ये नहीं कहता कि लाजमन सब्सक्राइब करना है, चैनल को लाइक लाजमन करना है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें, अगर आपको लगता है कि मैं अच्छी वीडियो बना रहा हूँ तो फिर लाइक सब्सक्राइब कर दें, अर्गिज़ ना करें, बेशक से कोई मसला नहीं है। आप वीडियो देख रहे हैं ये भी बहुत है मेरे लिए। चलो आप वीडियो तो देख ही रहे हैं, लाइक सब्सक्राइब बेशक से मत करें। अगर आपको अच्छी वीडियो ना लगे तो लाइक सब्सक्राइब रहने दें, अगर अच्छी लगे तो कर दीजिएगा। व्यू चेक करें, बाकी बातों को छोड़ें, व्यू चेक करें आप माशाल्लाह से। मैं आपको व्यू चेक कराना चाहता था, ये देखिए जी, इस जगह पर भी देख लें, जो मैं आपको चीज़ दिखाना चाहता था वो आप देख लें। ये देखिए यहाँ पर पानी भी खड़ा है थोड़ा थोड़ा सा। ये देखिए जी खेत हमारे खूबसूरत और दिलकश खेत। ये देखें जी माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत और प्यारा मौसम है। चिड़िया देखे ऊपर, वो देखें परिंदे भी, माशाल्लाह से खूबसूरत मौसम। एंजॉय करें वीडियो को। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब कर दें, अगर अच्छी ना लगे तो रहने दें। बाकी एंजॉय करें, चिल करें। कमेंट सेक्शन में लाजमन बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगती है, हमारी कैसे ब्लॉग लगते हैं। अगर अच्छे लगते हैं तो परफेक्ट, नहीं अच्छे लगते तो फिर भी परफेक्ट। तो प्यारे फ्रेंड्स, कि व्यू बड़ा खूबसूरत है, खूबसूरत मौसम है, खूबसूरत व्यू है, जैसे कि आप खुद देख रहे हैं। इतना खूबसूरत और इतना प्यारा मौसम हमारे इलाके में भी आ गया है जी माशाल्लाह से। इतना खूबसूरत और प्यारा व्यू वीडियो को अभी कर। आई होप कि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी या हमारा ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल राना बिल्ली लाइव व्लॉग को सब्सक्राइब लाजमन कर दें। अभी हम वीडियो को करते हैं यहीं से एंड मतलब कि वीडियो को ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। आज का हमारा टॉपिक भी मौसम के रिलेटेड था, क्योंकि आज का व्लॉग जो था वो मौसम के रिलेटेड था कि मौसम हमारे इलाके में बड़ा खूबसूरत और प्यारा मौसम है, तो मौसम के रिलेटेड ही व्लॉग बनाना था। अभी हम चलते हैं घर की तरफ। ये आपको सिर्फ व्यू चेक कराने के लिए यहाँ पर मैं आया था खेतों में, तो मुझे यहाँ पर कोई काम नहीं था। चलते हैं घर की तरफ, इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो अपने दे इजाज़त और अपना रखें ख्याल। अल्लाह हाफिज़।